أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکاروں سلام علیکم طبتم صلاۃ و سلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماں باپ پر۔ آج کافی عرصے کے بعد، میرا خیال ہے کہ 3 ماہ کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 50 اولیاء کرام کو سرنامہ کلام بنا کر، ویسے تو بہت سے تقریباً 100 کے قریب کر چکا ہوں، لیکن سرنامہ کلام بنا کر میں 50 تقریباً بیان کر چکا تھا، اور آج جو گفتگو کر رہا ہوں شیخ حسین لاہوری رحمت اللہ علیہ کی ہے، کہ جو مادھو لال حسین کے نام سے مشہور جو ہے وہ ہوئے۔ شیخ حسین لاہوری، مادھو لال حسین شاہ کے نام سے، اور شاہ حسین کے نام سے، شاہ حسین کی کافیاں، یعنی اس حوالوں سے جو ہے نا وہ پہچانے جاتے ہیں۔ پیدائش ان کی 1538 عیسوی کے اندر ہوئی، اور وصال ان کا 1599 عیسوی کے اندر ہوا، تو ٹوٹل عمر جو ہے وہ انہوں نے 61 سال پائی ہے۔ اور اس 61 سالہ دور کے اندر جو ہے وہ، آئیے ہم اس ان 61 سالہ دور کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ مشہور ہوئے، آپ کا جو خاندان ہے وہ، آپ خاندانی مسلمان نہیں ہیں، یعنی جیسے ہوتا ہے، جیسے میرے ابا طالب حسین شاہ مسلمان، ان کے ابا غلام حسین شاہ مسلمان، ان کے ابا غلام رسول شاہ، ان کے ابا جو ہیں وہ چنن شاہ، اس طریقے سے جو ہے وہ سلسلہ چلتا ہے۔ تو یہ جو ہیں، ان کے دادا جو ہیں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا خاندان تغلق کی جب حکومت تھی۔ ایک روایت کے مطابق ان کے دادا نے اسلام قبول کیا، اور ایک روایت کے مطابق یہ ہے کہ ان کے والد گرامی نے اسلام قبول کیا۔ تو ان کے والد گرامی کا نام جو ہے وہ شیخ عثمان ہے، وہ کام کرتے تھے کپڑے کا۔ اب کپڑا بیچتے تھے یہ بھی کام تھا، یا کپڑا بننے کا کارخانہ تھا یہ بھی کام تھا۔ آج کے دور کے اندر کپڑا بیچنے والے کو تو بڑا سمجھا جاتا ہے، کہتے ہیں بڑا امیر آدمی، لیکن کپڑا بننے والا جو ہے نا اس کو جو ہے ذرا گھٹیا سمجھتے ہیں، کہتے ہیں جولاہا کا لفظ بول دیتے ہیں۔ تو ڈاکٹر جیت اور جو لوگ ہیں جو لکھتے ہیں شاہ حسین کے اوپر، کہتے ہیں کہ بھائی یہ چھوٹے خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ کیا بھائی چھوٹا خاندان کیسے ہوا؟ یہ کپڑا بنتے تھے۔ تو دیکھیے ذہنیت دیکھ لیا آپ نے، کہ یعنی اسلام کے آنے کے باوجود آج کے دور کے اندر بھی انسان جو ہے وہ ابھی بھی، یہ جو ہندوستان اور پاکستان کے لوگ ہیں، یہ کام کو ابھی بھی گھٹیا سمجھتے ہیں۔ حالانکہ آپ بہت ٹاپ کے ہیں، چلیے پرائم منسٹر ہیں آپ، کسی ملک کے وزیر ہیں، اور آپ کے جسم کے اوپر کپڑے نہیں ہیں، تو آپ کی اوقات کیا ہوگی، کیا ہوگا آپ کے ساتھ؟ تو یہ جو کپڑے ہوتے ہیں نا، ڈریس اینڈ ایڈریس انڈیکیٹ دا پرسنالٹی، یہ جو لباس ہوتا ہے نا، یہ انسان کی شخصیت کو بڑھاتا ہے۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا جتنی سیلیبریٹیز ہیں وہ لباس کے اوپر بہت زور دیتے ہیں، کہ لباس نفیس ہونا چاہیے، لباس خوبصورت ہونا چاہیے۔ لباس جو ہوتا ہے یہ انسان کی پرسنالٹی کو جو ہے نا وہ اور بڑھاتا ہے، خوبصورت بناتا ہے انسان کی شخصیت۔ خوراک اور پوشاک انسان کو سیٹ رکھتی۔ تو جو آپ کو کپڑے بنا کے دے رہا ہے، جو آپ کی شخصیت کو مکمل کر رہا ہے، آپ اس کو گھٹیا کہہ رہے ہیں، اے جی جناب یہ گھٹیا ذات کا ہے، خدا کے لیے۔ لیکن یہ ہوتا ہے، اور یہ میرا خیال ہے کہ شاید انسان کے اندر سے ختم کبھی نہیں ہوگا۔ یہ ویسے باتیں کرتے رہیں گے، وہ جی سب برابر ہوتے ہیں، سارے ایک جیسے ہوتے ہیں، سب انسان برابر ہیں، لیکچر بہت دیں گے، لیکن ملے گا آپ کو کوئی لاکھ میں سے 2-3 ملیں گے، لاکھ شاید یہ بھی زیادہ بتا گیا ہوں، مجھے کروڑ کہنا چاہیے، کہ کوئی ایسا آدمی کہ جو نوکر کو بھی اتنا ہی برابر سمجھتا ہو اپنے، نہیں بات تو کرے گا لیکن وہ نوکر کو اپنے برابر کبھی نہیں سمجھے گا۔ تو یہ جو کام کرتے تھے، تو اگر فرض کر لو ان کا کپڑا بننے کا بھی کام تھا، تو گھٹیا نہیں ہے، پھر بھی بڑھیا ہے، کہ انسان کی شخصیت کو اجاگر جو چیز کرتی ہے وہ ان کے والد گرامی بنایا کرتے تھے اور بیچا کرتے تھے۔ لیکن میری تحقیق یہ ہے کہ شاہ حسین جو ہیں، حسین لاہوری، یہ راجپوت ہیں، ان کی والدہ محترمہ جو ہیں وہ راجپوت خاندان سے، تو یہ راجپوت ہیں۔ تو راجپوت جو ہیں آپ کو معلوم ہے کہ اچھا خاندان ہے، یہ انڈیا کے اندر اور ہندوؤں کے اندر ایک راجپوت جو ہے ایک مقام رکھتے، رجواڑے، راؤ راجپوت جو ہے۔ تو اسلام جب قبول کیا آپ نے، تو اسلام قبول کرنے کے بعد اب ہجرت کر دی، کہاں سے؟ دہلی سے۔ جس نے بھی اسلام قبول کیا، اسلام قبول کیا دادا نے کیا، تو کہتے ہیں کہ دادا نے جب اسلام قبول کیا تو وہ اپنی فیملی کے ساتھ، یا اس شیخ عثمان جو ہیں، یعنی جو حسین لاہوری کے والد گرامی ہیں، انہوں نے دہلی سے لاہور کی جانب آ کر جو ہے وہ آپ نے ہجرت کر لی، لاہور آ کر قیام شروع کر دی۔
यहां जब आप लाहौर आकर रहे तो लाहौर में टिल्ला बग्गा जो है इस शहर के अंदर शेख उस्मान के घर के अंदर हुसैन ने जो है वो बदाश, इनका नाम जो है वो हुसैन है, बाद में हुसैन लाहौरी के नाम से मशहूर है, नाम चेंज होते रहे इनके, तो हुसैन लाहौरी ने जो है वो जन्म लिया। तकरीबन ये 2014 का आगाज है तो तकरीबन 476 साल पहले पैदा हुए, 476 साल पहले पैदा हुए। तो मुसलमानों के अंदर ये होता था पुराने दौर के अंदर, अभी भी जो पक्के मुसलमान है ना वो अपने बच्चों को कुरान मजीद पहले पढ़ाते हैं, वो बड़े फिक्रमंद होते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो कुरान पढ़े, क्योंकि जब हम लोग मर जाएंगे तो हमारे बच्चे हमारी कब्र के ऊपर इंग्लिश आकर नहीं पढ़ेंगे, हमें उस वक्त कुरान की जरूरत पड़ेगी, फातिहा की, इसाले सवाब की जरूरत पड़ेगी। तो शेख उस्मान ने चाहा कि मैं अपने बच्चे को जो है वो पढ़ाऊं, तो कौन पढ़ाएगा, तो सबसे पहले हमारी नजर मोहल्ले में पड़ती है कि मोहल्ला के अंदर सीढ़ी के अंदर कौन सी अच्छी जगह है। तो जब इन्होंने निगाह दौड़ाई तो पता चला कि टकसाली गेट के पास शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद और मदरसा है, टकसाली गेट में। अभी भी अगर आपको लाहौर जाना हो, पाकिस्तान लाहौर, तो जब आप दादा साहब के मजार पे जाएंगे ना तो आपको कुछ गेट मिल जाएंगे उसके कुर्बो जवार में, कुर्बो जवार के मीन्स आपको एक माइल दो माइल जरा चलना पड़े, टकसाली गेट, मस्ती गेट, मोची दरवाजा, ये भी गेट ही है, मोची दरवाजा हो गया, लोहारी गेट, भाटी गेट, ये सारे गेटों के नाम अभी भी हैं। तो किसी दौर के अंदर तो ये गेट हुआ करते थे, यानी जैसे मकान होता है ना, तो मकान का एक दरवाजा मेन दरवाजा होता है, एक छोटा दरवाजा होता है, तो पुराने जमाने में जो सिटी होती थी, जो शहर होता था, वो मकान जैसा ही होता था, उसकी फसील होती थी, फिर उसके दरवाजे होते थे बड़े बड़े, तो उन दरवाजों से जो है वो लोग गुजरते थे, जो इधर से कोई आता था काफिला, कोई इधर से आता था, कुछ दरवाजे किसी के लिए होते थे। तो टकसाली गेट के ऊपर में जो है वो मदरसा था शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह, और ये मदरसा बड़ा मशहूर था, मस्जिद भी बड़ी मशहूर थी, यहां जाके दाखिल करवा दिया। तो हुसैन लाहौरी जो है वो शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह से कुरान मजीद पढ़ने लगे, कायदा पढ़ा, कुरान मजीद हिफ्ज करने लगे। 12-13 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज कर दिया आपने, लेकिन आपने मदरसा में जाना नहीं छोड़ा, इल्मो नाव इल्मो सरफ जो चीजें मिलती थी, तब के दौर में जरा निसाब डिफरेंट होता था, जो किताब मिलती वो पढ़ते जाते थे, इस इल्म की, इस शोबे की, इस शाह की वो पढ़ते जाते थे। तो आप किताबें जो है वो पढ़ रहे हैं, एक दिन क्या हुआ कि शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह के मदरसा के अंदर शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए। ये शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह जो हैं ये बहुत बड़े मशहूर बुजुर्ग हैं, कहते हैं कि कादरी सिलसिला के हैं, कुछ ने कहा सोहरावर्दी सिलसिला के हैं, खैर जिस भी सिलसिला के हों, शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी वो मुरीद हैं अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह के, तो हैं तो फैज़ गौस पाक का ही सारा। तो शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह जब टकसाली गेट मस्जिद के अंदर तशरीफ लाए, शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद के अंदर, तो नमाज का टाइम हुआ, नमाज का जब टाइम हुआ तो हुसैन लाहौरी टू यंग थे, आप दाखिल हुए मस्जिद में, आपने देखा, अब बच्चा जो है जब वो देखता ना कि किसी के गिर्द मजमा है, किसी को मानने वाले हैं, तो बच्चा गौर से देखता है, हुसैन लाहौरी गौर से देखने लगे, शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह ने देखा तो फरमाने लगे इधर आओ, करीब बुलाया तो कहने लगे जाओ हमारे लिए वुदू करना है, पानी लेकर आओ, ये वाव के ऊपर पेश होती है, वुदू करना है पानी लेकर आओ। तो अब पानी जो है वो तलाश किया तो पानी वहां ना मिला, मस्जिद में पानी ना मिला, क्यों, इसलिए कि आज के दौर के अंदर तो पाइप होते हैं, पानी जो है ना वो गवर्नमेंट की तरफ से आता है, तब ऐसा नहीं होता था, तब होता था, पुराने दौर में होता था कि कुआं होता था मस्जिद में, कुएं से पानी खींचते थे और निकाल कर पानी जो है वो डालते थे टंकी के अंदर, वो उसे भरते थे, वहां से फिर पानी जाता था। तो अगर कुएं में से जो भी आता वो पानी डालता था। मुझे अच्छी तरह याद है कि मैं जब दूसरी तीसरी जमात में पढ़ता था, मेरे वालिद गरामी तालिब हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह, वल्द गुलाम हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह, आप जो हैं वो इमाम थे, तो हमारी मस्जिद के अंदर भी वो नलका लगा हुआ था, तो वो मैं नलका गेड़ता था और उसको नलके से पानी लेके पूरी टंकी भरता था, तो फिर लोग आकर जो है वो नमाज अदा करते थे, वजू करते थे, नमाज अदा करते थे। तो ये 70s के अंदर भी पाकिस्तान के अंदर होता रहा। पुराने दौर में तो वो बाज़ुकात ऐसा होता था कि पानी खत्म हो जाता था, पानी होता ही नहीं था, और बाद जगहों में पानी दूर से लाकर उसके अंदर डाला जाता था, पानी जब आपने देखा तो पानी वहां कोई नहीं है। आप दौड़े, हुसैन लाहौरी दौड़े वहां से, तो तब दरिया जो था, दरिया रावी, वो बादशाही मस्जिद के करीब से गुजरता था, ये बात याद रखिएगा। अब अगर आप लाहौर जाएं तो अब दरिया रावी बहुत दूर चला गया है, तो दरिया रावी जो पुराना जहां बहता था उसको बुढ़ा दरिया कहते हैं, उसका नाम बुड्ढा दरिया पड़ गया, मैंने उसको अच्छी हालत में देखा, लेकिन अब तो खैर वो गंदा नाला बन गया है। तो बुड्ढा दरिया जो है, ये बुड्ढा दरिया जो अगर आप कभी लाहौर जाएंगे, पुराने लोग आपको बताएंगे जी बुड्ढा दरिया किधर था, तो वो बुड्ढा दरिया असल में दरिया रावी होता था,
तो फिर ये दाता गंजबख्श अली जुवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने इस दरिया को ऑर्डर दिया और ये बहुत ये शहर से दूर चला गया। तो हुसैन लाहौरी टकसाली गेट से चले बाशी मस्जिद तक, उसके करीब, तब तो नहीं, बाशी मस्जिद के करीब जो अब बाशी मस्जिद है, वहां से पानी भर के वापस लेकर गए। तो शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह जो है वो बड़े खुश हुए, आपने वजू किया। वजू करने के बाद तालब इल्म के शौक और मोहब्बत को देखकर दुआ की, या अल्लाह इस लड़के को अपना इरफान और मोहब्बत अता फरमा दे, इरफान और मोहब्बत अता फरमा दे। तो अब यहां काफी आपने कयाम किया, एक जगह तो मैं पढ़ता हूं कि काफी साल कयाम किया, तो कयाम आपने यहां फरमाया, तो आपका आना जाना लगा रहा, उनकी महफिल में बैठते, और एक दिन आपने कहा कि मुझे बायत करना है। तो हुसैन लाहौरी को बायत कर लिया शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह। ये जो शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह वहां इतना अरसा रहे हैं, असल में इनकी मनता ही बड़ी थी, मुरीदीन इनके बहुत ज्यादा थे, और खुद शेख अबू बकर रहमतुल्लाह अलैह जो उस्ताद हैं हुसैन लाहौरी के, वो बड़ी अकीदा रखते थे इनसे, मदुलाल हुसैन से बड़ी अकीदा रखते, इसलिए तो साल कई साल गुजार दिए। तो ये शेख बहलूल दरियाई जो हैं, अगर इनकी गुफ्तगू नहीं होती तो तिशना सी बात रह जाएगी। ये असल में मुरीद हैं शाह लतीफुल्ला रहमतुल्लाह अलैह के, बाद ने कहा सोहरावर्दी, बाद ने कहा कादरी। तो जब तक शाह लतीफुल्ला हयात रहे, जाहिरी तौर पर ये उनके साथ रहे, जब वो दुनिया छोड़ गए तो इन्होंने भी क्या किया कि ये हिंदुस्तान का इलाका जो है वो छोड़ा, छोड़कर ईरान चले गए। ईरान जाकर मौला अली अलैहिस्सलाम जो हैं उनके मजार के ऊपर 2 साल मुजावरी की, झाड़ू दिया, मुराकबे किए 2 साल मौला अली के दरबार में। फिर वहां से चले और आप मौला हुसैन, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके मजार के ऊपर गए। 3 माह जो है वो वहां आपने कयाम किया, वहां मुजावरी की, सफाइयां की, लोगों की खिदमत की। वहां से फिर हज करने के लिए चले गए, मक्का और मदीना में 1 साल आपने गुजारा, वहां की सफाइयां की, वहां मुतकिफ रहे। वहां से फैज लेने के बाद फिर वापस आते हैं ईरान की तरफ, इमाम मूसा के मजार के ऊपर गए। अभी कुछ ही अरसा आपने वहां कयाम किया है तो वहां से आपको ख्वाब में इमाम मूसा फरमाते हैं कि फला जगह पे चले जाओ, वहां एक गार है और गार के अंदर एक बुजुर्ग है, तुम उससे मिलो, तुम्हारा हिस्सा वहां है। अब ये जो शेख बहलूल दरियाई जो मादू लाल हुसैन के पीर हैं, ये मैं आपको बताऊंगा कि मादू लाल हुसैन, ये 2 नाम एक नाम बन गया, वैसे हुसैन लाहौरी, तो शाह हुसैन जो है इनके पीर मुर्शद जो है शेख बहलूल दरियाई कादरी रहमतुल्लाह अलैह, ये अब जब गार में पहुंचे तो वहां वो मजजूब जो है वो मुराकबा में, तो उनके मुरीदीन ने जो फकीर वहां थे उन्होंने बताया, कहने लगे कि ये दिन में एक दिन जलाल का होता है और एक दिन इनका जमाल का होता है। जिस दिन जलाल का होता है सर उठा दें तो जिसको देखते हैं वो चीज राख कर देते, इसलिए हम लोग पीछे हट जाते, और जिस दिन जमाल का दिन होता है तो कोई ना कोई जो है वो इनके करीब चला जाता है। तो आज मत जाओ, आज जलाल का दिन है, आज रुक जाओ कल चले जाना। आप एक दिन रुक गए, वो दिन आपने गुजारा। दूसरा दिन जिस दिन जमालियत पड़ती थी आप उस दिन आगे बढ़े, थोड़ा थोड़ा आगे होते जाए, इधर उधर फिरने लग गए। जिस वक्त उन्होंने 24 घंटे में एक मरतबा वो अपना सर उठाते थे, मुराकबे से इस्तिग़राक से बाहर आते थे, यूं ही जब आपने अपना चेहरा उठाया तो शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे की तरफ देखा तो मुस्कुरा पड़े। बस मुस्कुराना था कि उनके दर्जात जो है वो बुलंद हो गए, फैज जो है उनको अता फरमा दिया। तो वहां से फिर जो है वो आप चले, अल्लाह अकबर जल्ला शानहु। तो ये शेख बहलूल दरियाई जो है इनका असल वतन जो है वो चनियोट था, ये इसके प्रोनाउंसिएशन काफी सारे, चिन भी बोलते हैं, लेकिन ये असल बनेगा जो है ना मीनिंग के लिहाज से ये चन ओट बनेगा। तो चन ओट जो है, चन कहते हैं मून को, ओट कहते हैं बिहाइंड, तो चन योट बिहाइंड द मून, तो ये चन ओट होगा, फिर ये चिन योट या चन योट जैसा इसका प्रोनाउंसिएशन, ये चन आउट बिहाइंड द मून। 158 किलोमीटर है ये लाहौर से, वहां के असल में ये रहने वाले थे। अब आपको कुछ समझ आ गई शेख बहलूल दरियाई रहमतुल्लाह अलैह की। ये हैं पीर शाह हुसैन जिनकी काफियां मशहूर हैं और मादुलाल हुसैन के नाम से जो मशहूर है उनके ये मुर्शिद। तो जब आपने इनकी बायत कर ली तो अब आना जाना, बैठना, आप इनकी महफिल में बैठे रहते और आपने इनके ऊपर नजर की। रमजान और मुबारक आया तो जब ये नमाज पढ़ाने के काबिल हुए आपने इनको मुसल्ला इमामत पर खड़ा कर दिया। रमजान और मुबारक की पूरी तरावीह जो है वो आपने पीर और मुर्शिद ने हुसैन लाहौरी के पीछे पड़ी, शाह हुसैन के अपने मुरीद के पीछे पड़ी, चंद साल के अंदर आपको कामिल बना दिया। तो पीर का कयाम जब तक लाहौर में रहा तो शाह हुसैन जो है वो अपने पीर के पास ही बैठे थे। फिर एक दिन पीर को हुक्म हुआ
वो लाहौर छोड़कर वापस चले गए। जब वो वापस गए तो अब हुसैन लाहौरी, शाह हुसैन जो रहमतुल्लाह अलैह, अलमरूफ मदुल्लाह हुसैन, ये अब जंगलों में फिरने लगे, अब जंगल में खयाम करते, और जब रात हो जाती तो दातागंज बख्श अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर आ जाते। सुन लिया, सारा दिन फिरते रहते, लेकिन जब रात होती तो रात के वक्त आप दातागंज बख्श अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर आ जाते। ठीक कहा ना, फिर महीनुद्दीन अजमेरी ने गंज बख्शे फैज आलम मजहर नूरे खुदा नाक सारा पीर कामिल कामिलारा रहनुमा। नाकसों को पीर बना देते हैं और कामिलों को लोगों के रहनुमा बना देते हैं। तो रात आप यहां गुजारते, कितना अरसा गुजर गया, 36 साल आपकी उम्र मुबारक हो गई, 36 साल। पता नहीं एक दिन फिर ख्याल आया, कहने लगे चलो अब फिर दोबारा जो है ना वो कुरान मजीद की तफसीर पढ़ते हैं। तो कुरान की तफसीर पढ़ने के लिए पहला पारा, दूसरा पारा, 10 पारे 20 पारे पढ़ दी। 21वें पारे पे गुफ्तगू चली, मालूम है आपके उस्ताद कौन थे? शेख सादुल्ला लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, ये आपके उस्ताद थे। तो तफसीर मदारिक पढ़ रहे हैं, तो 21वें पारे पे जब पहुंचे, दूसरे रुकू की पहली आयत पे पहुंचे, वमा हाज़िल हयात दुनिया इल्ला लहवुन व लाइब, ये दुनिया की जिंदगी सिर्फ खेल तमाशा है। तो उस्ताद से पूछने लगे, उस्ताद जी इसका माना क्या है? मीनिंग जब पूछने लगे तो उस्ताद मोहतरम जो हैं उन्होंने जारी मीनिंग बताया, नहीं इसके मीनिंग जो है वो ये हैं, इसके मीनिंग ये हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं उस्ताद, उठे जब तो वो तफसीर मदारिक पकड़ी, पास ही कुआं था, यूं उसके अंदर तफसीर मदारिक जो है वो उसके अंदर यूं फेंक दी, यूं मैंने डाल दी। अब उस दौर के अंदर जो किताबें होती थी ऐसी तो होती नहीं थी। अब ये देखो माशाल्लाह कितनी खूबसूरत किताब है, और ये इतनी खूबसूरत है तो हाथ से नहीं लिखी, प्रिंटिंग प्रेस से किताब बन गई। उस दौर में जो किताबें होती थी वो बड़ी महंगी बनती थी। किस तरह महंगी? इसलिए कि ए टू जी लिखना पड़ती थी, शुरू से लेकर अंत तक उसे हाथ से लिखते थे, तो बड़ा मुश्किल होता। अगर किसी के पास किताब होती थी तो बड़ा अमीर आदमी होता था कि पूरी किताब जो है वो हाथ से लिखी हुई। तो जो आपके साथ जो हम सबक था, कहने लगा शाह हुसैन क्या किया तूने, इतनी कीमती किताब जो है वो तुमने कुएं में डाल दी, तो मुझे दे देता यार। वो जब जरा थोड़ा सा गुस्सा हुआ ना, आपने यूं हाथ बढ़ाया, हाथ बढ़ाकर आपने किताब को बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल के फरमा ये लो। अब इसके अंदर हुसैन लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह की दो करामतें हैं, एक तो ये कि कुआं नीचे होता है, आपने बैठे बैठे हाथ बढ़ाया, हाथ लंबा किया इतना तो वहां से पकड़ ली। दूसरा, कुएं के अंदर पानी होता है और आपने जब किताब निकाल के दी तो ऊपर से धूल। तो ये मुनासिबत देख रहे हैं आप, शाह शम्स तबरेज़ से मुनासिबत नजर आ रही है। तो बस उस वक्त आप निकल गए, वहां से आप जब निकले अब आप धमाल डालते और कलाम लिखते, अंदर से कलाम शुरू हो गया, मलामतिया फिरके को आपने अपना लिया। ये मलामतिया फिरका क्या होता है? मैं अपने 50 लेक्चर्स में किसी जगह बताया मैंने आपको, मलामतिया फिरका वो होता है कि जो शरीयत की रुखसत को पब्लिक में इस्तेमाल कर देता है। फिर सुनिए गौर से, शरीयत की रुखसत को, वो किसी ना किसी जगह रुखसत होती है, शरीयत की रुखसत को पब्लिक में करता है तो पब्लिक मुतनफर हो जाती है। वो कैसे? मैं समझाता हूं। रमजान उल मुबारक के रोजे रखना लाजमी है, कोई रोजे ना रखे तो वो लोग के जो बड़े मुत्तकी परहेजगार हैं वो समझने लग जाते हैं कि यह आदमी सही नहीं है। लेकिन कुरान मजीद की आयत है कि अगर तुम सफर में हो तो तुम रोजा ना रखो, तुम्हें रुखसत है, यही है ना। और अगर रख लेते हो वान तो सुमु खैरुल लकुम, अगर रख लेते हो तो बेहतर है, वरना तुम मुसाफिर हो तो रोजा ना रखो, रुखसत दी ना। अब एक बुजुर्ग जो है वो माह रमजान में क्या कर रहे हैं कि सफर कर रहे हैं, लोग उनके पीछे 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 पीछे, बड़े मनता, आपने क्या किया, बीच बाजार में बैठकर रोटी खाना शुरू कर दी, एकदम लोग भाग गए, ये कैसा पीर हुआ भाई, ये तो रोटी खा रहा है, ये तो रोजों में रोटी खा रहा, ये पीर हो ही, लोग भागे। हालांकि उन्होंने इतना वो ये ना समझ पाए कि शरीयत इनको रुखसत दे रही है, ये तो मुसाफिर हैं, किसी दूसरे इलाके से आए हैं। अब आप समझ गए हैं। तो ये मलामतिया फिरका क्या करता है कि वो जो रुखसत होती है ना, उस रुखसत का इस्तेमाल करता है, चूंकि इसकी नीयत अच्छी होती है, नीयत ये होती है कि लोग मेरे से हटें और मुझे घटिया समझे, मैं सिर्फ अल्लाह ताला के साथ लो लगा के लगा रहा हूं, ये उनका मतमा नजर होता है, नीयत चूंकि अच्छी है उनकी। आपने क्या किया कि आपने लाल कपड़े पहन लिए, तो लाल कपड़े जो पहने आपने, इसलिए आपका नाम लाल हुसैन मशहूर हो गया, लाल रेड कपड़े पहन लिए, लाल हुसैन, हुसैन तो नाम था आपका। अब आप धमाल डालते रहते और कलाम पढ़ते रहते। ये शाहदरा के बाजारों के अंदर, अगर पाकिस्तान के जो लोग हैं ना वो मेरी बात को समझेंगे, और वो भी लाहौर के जो लोग हैं, शाहदरा जो है जहां रावी है, रावी को पुल को क्रॉस करते हैं तो आगे का इलाका शाहदरा का है। तो शाहदरा में आप फिर रहे थे, यूं ही सारा दिन फिरते रहते, एकदम से आपकी नजर एक लड़के के ऊपर पड़ी। वो लड़का जो है वो ब्राह्मण था, ब्राह्मण जो है हिंदुओं के अंदर बहुत हाई जात है। तो ब्राह्मण जो है
उस पर जब नजर पड़ी तो आप रुक गए उस लड़के के पीछे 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 पीछे। वो घर में गया, आप उसके घर के बाहर खड़े हो गए। वो जब तक अंदर रहा आप बाहर खड़े रहे। वो बाहर निकला, जिधर वो जाए आप उसके पीछे पीछे जाए। वो फिर घर गया, आप सारी रात बाहर खड़े रहे। वो बाहर निकले, आप आगे चले जाए। वो फिर आगे जाए, आप फिर उसके। तो यानी कुछ दिन तो लोगों ने देखा कि शायद वैसे ही इत्तफाकी बात है, एक्सीडेंटली है। लेकिन फिर लोगों को मालूम हुआ कि ये जो बुजुर्ग हैं ये इस लड़के पे आशिक हो गए, लड़के पे आशिक हो गए। अल्लाह अकबर जल्ला शानहु। तो जो उस दौर के लोग थे वो तो ये बात कहें तो सो कहें, आज के दौर के 476 साल गुजरने के बाद आज के लोग ये बात कहें तो बड़ी अजीब सी लगती है। क्यों? इसलिए एक बात याद रखना कि अगर ये लोग लड़के के साथ बुरे हों तो इनका तो आज नाम ही खत्म हो जाना चाहिए, क्योंकि ये तो इंतहाई बुराई, बुरी भी ऐसी है कि शरीयत के अंदर हर जुर्म की सजा तायुन है, इस जुर्म की तो सजा ही कोई नहीं। मेरी बात समझ रहे हैं? जो लोगों के जहन में आता तो अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह नाउज़ुबिल्लाह, ऐसी बात तो नहीं। जब भी कभी बुजुर्ग किसी की जानिब निगाह उठाता है ना तो वो उससे उसकी निगाह क्रॉस करके उसके नामा अमाल तक जा रही होती है, ये बात याद रखिए। वरना ये बुजुर्ग लोग जो है क्या लड़के के ऊपर क्यों दीवाने होंगे? क्या बाकी जगह लड़की नहीं है और नहीं है, उसको क्यों देख रहे हैं? तो कोई वजह थी। वो क्या वजह थी वो मेरी तकरीर के अंदर आप लोग जान लेंगे वो वजह क्या थी। आपने उस लड़के को देखा बस उसके पीछे पीछे। अब जब उसके पीछे पीछे आप जा रहे हैं तो मां बाप ने पहले सरजनश की, मोहल्ले वालों ने की, लेकिन बाबा हुसैन लाहौरी जो है, लाल हुसैन लाहौरी, ये हटता ही नहीं। वो लड़का जब बाहर निकलता है सुबह तो उसको बताते हैं रात को तेरे घर में ये बातें हुई थी, फलाने ये कहा फलाने ये, जबकि वो छुप के बातें करते थे, ये कहा ये कहा ये। आहिस्ता आहिस्ता फिर लड़का भी आपसे इल्तफात करने लगा, वो आपसे आपके पास बैठने लगा। जब वो बैठा तो उस पर भी हकीकत खुली कि बाबा मेरे पे आशिक नहीं है। आगे तो लड़के को भी बुरा लगना चाहिए ना। अरे नहीं यार ये बात नहीं है, बात कोई और है। अब वो लड़का आपका दीवाना हो गया, अब बैठे रहते और आप काफियां लिखते, आप बैठे रहते और काफियां लिखते। वो कलाम जो है वो आपसे अब निकल रहा है, वो कलाम जो आज के दौर के अंदर अभी तक मशहूर है, अभी तक मशहूर है, वो कलाम जो है वो अब आपसे निकलने लगा। घर वालों ने सख्त मुखालफत की, मगर आप देखते हैं कि शाह शमस तबरेजी को आप देख लीजिए, एक लड़के को सामने बिठाकर खेल रहे हैं। वो जाके आप तकरीरों के अंदर यूट्यूब पे आप सुन सकते हैं, अब मैं दोबारा नहीं बोलना चाहता। कमाल जुंदी हैं, शेख फखरुद्दीन इराकी हैं, सरमद शहीद की स्टोरी है, आप देख लीजिए कि बजाय लोग देख रहे हैं यार ये लड़के के पास बैठे हैं, नहीं ऐसी बात नहीं। तो यही हाल है कि आप उसको देखते हैं तो कलाम लिखते चले जाते हैं। तो जब ये अकीदतमंद आपका हो गया तो एक दिन अपने बाप से कहता है अबा तुम उनके खिलाफ कुछ बोला ना करो। लेकिन माँ बाप आपको पता है बचपन से ब्राह्मण है, हिंदू हैं, तो वो कैसे छोड़ेंगे और बात मानेंगे। एक दिन फिर उनका त्यौहार आ गया कि जिसमें सब हरिद्वार जाते हैं। ये हरिद्वार ये इंडिया की स्टेट उत्तराखंड में है, हिंदुओं की 7 मुकद्दस जगह हैं, उनमें से एक हरिद्वार है। हर का मतलब होता है संस्कृत के अंदर लोड, और द्वार का मतलब होता है गेट। तो उनके अकीदे के मुताबिक ये शिव जी जो हैं इनका गेट है, यहां से वो आए थे। तो हरिद्वार यहां जाते हैं, स्नान करते हैं। तो माँ बाप ये कहने लगे कि हमने जाना है और ये लड़का साथ जाएगा हमारे माधु। तो लाल हुसैन ने रोक दिया, आपने फरमाया तू नहीं जाएगा, तू स्नान करने नहीं जाएगा, इनको जाने दे। अब लोग समझे ओह देखो जी इन्होंने इजाजत दे दी, नहीं नहीं देखो तो सही क्या हो रहा है। कहा तुम जाओ, तो कहा ये आपके साथ नहीं जाएगा। और जब माँ बाप ने इसरार किया तो कहा लगे ठीक है, जिस दिन स्नान करोगे रसूमात करनी होगी तुमने उस दिन ये पहुंच जाएगा। कहा कैसे पहुंचेगा? कहा मैं गारंटी दे रहा हूं। जब आपने बोला तो ठीक है वो चल पड़े। कुछ वक्त ऐसे होते हैं कि बात माननी पड़ जाती, मां बाप चले गए। मां बाप ने 664 माइल का सफर तय किया, तकरीबन हो सकता है गलती लगी मैंने जो कैलकुलेशन की, 664 किलोमीटर का सफर तय करने के बाद मां बाप हरिद्वार में पहुंच गए। जब पहुंचे तो वहां स्नान करने का वक्त आ गया, वो रसूम अदा कर। तो माधु, लड़के का नाम माधु है, माधु कहने लगे लाल हुसैन से तो जी मेरे लिए क्या हुक्म है? फरमाने लगे आंख बंद कर, आंख बंद की। फरमाने लगे एक कदम बढ़ा, कदम आगे बढ़ाया। फरमाने लगे जब मैं कहूं खोल तो खोल देना। जब उसने कदम आगे बढ़ाया तो थोड़ी देर के बाद आप बोले खोल आंखें,
आंखें खोली तो वो माधु अपने मां बाप के पास खड़ा था हरिद्वार में। कुछ समझ आ गई? वो पास खड़ा है। मां बाप ने पूछा कब चला था तू? कहा अभी आंख बंद करी तो अभी आ गया मैं। कहा किसने पूछाया? कहा जिसकी मुखालफत करते हो। दोनों ने बल्कि तीनों हरिद्वार बगैर रसूमात अदा किए वापस आ गए, वापस आकर इस्लाम कबूल कर लिया। अल्लाह अकबर। ये था, इसलिए वो लड़के पे नजर कर रहे थे कि इस लड़के की वजह से ये बर्मन फैमिली मुसलमान हो जाएगी। वापस पहुंच गए, मां बाप ने भी माधु ने भी इस्लाम कबूल कर लिया, बर्मन फैमिली मुसलमान हो गई। बाजुकात अच्छे इंजाम के लिए, अच्छे से मुराद नेक इंजाम के लिए, कुछ मुख्तलिफ सा तरीका अपनाना पड़ता है। आपने इस बच्चे को खलीफा बनाया। शाह हुसैन जो है ये अकबर बादशाह के दौर में मशहूर हो गए थे। अकबर बादशाह ने जब दुल्ला भट्टी को फांसी दी थी तब ये मजमा में मौजूद थे। अकबर पैदा हुआ 1542 ईस्वी में और आप उससे तकरीबन 5 साल बड़े हैं। आप अकबर बादशाह से 5 साल बड़े हैं और जब वो तख्त नशीन हुआ तो उस वक्त आपकी उम्र 18 साल थी। आपकी शख्सियत को बहुत से लोगों ने कलमबंद किया है। एक जगह मैं पढ़ता हूं कि शेख सलीम जो है, शेख सलीम शाही खानदान की बेगमाद, ये भी दीवाने थे। और शहजादा सलीम ने जो 1569 में पैदा हुआ है, जब शाह हुसैन दुनिया से रुखसत हुए तो शहजादा सलीम की उम्र तकरीबन 30 साल थी। उसने भी एक आदमी को मुकर्रर किया कि वो इनके हालात लिखे। बाज़ कहते हैं कि वो जासूस था, क्योंकि लोग जो है बादशाह जो है वो परेशान थे शाह हुसैन से। इनके लोग जो है दीवाने हैं, आते हैं इनके दर के ऊपर, इनकी ममता बड़ी है, तो वो जासूसी के लिए मुकर्रर किया था। बस जो भी हो, लिखा तो जरूर। शाह हुसैन को लोग पीर पुकारते थे, पीर जी आगे, पीर जी आगे। फरमाते पीर कहो मुझे, फकीर कहा करो, फिर नहीं फकीर कहा करो मुझे। शाह हुसैन की काफियां हमारे पंजाबी के निसाब में हैं। ये काफियां क्या है? अक्सर लोग जब पढ़ते शाह हुसैन की काफी तो वो लोग कहते हैं ये काफी क्या होती है, क्योंकि उन लोगों ने तो दो काफी सुनी है। एक तो उर्दू में काफी आती है, जनाब काफी, चाय और लेंगे? नहीं जनाब काफी है। और एक इंग्लिश की काफी होती है जो पीते हो, काली सी, दोनों काफी है। तो ये शाह हुसैन की काफी फिर क्या है? तो इस पे रिसर्चर जो हैं, मुहक्किक जो हैं, वो ये कहते हैं कि असल में ये अरबी का ही लफ्ज है, वहां से अडॉप्ट किया गया पंजाबी के अंदर, तो कवाफी से काफी बन गया, वो ये कहते हैं। तो काफी एक सिन्फ है शायरी की, इसमें 4 से 10 मिसरे होते हैं। कहते हैं कि इस सिन्फ के बानी भी शाह हुसैन ही है। और फन मौसीकी के माहरीन का कहना है कि काफी राग की एक किस्म है, दीपक राग की शाख है, जो सरंग के साथ देसी महीनों जेठ हाड़ के महीनों में गाई जाती, और इसको अमीर खुसरो ने गाया। तो कुछ का कहना है कि काफी का मतलब होता है कि ऐसी लकड़ी, दफ की ऐसी लकड़ी जिसके साथ घुंघरू बंधे हुए होते, वो कहते हैं कि ऐसी चीज होती। और एक दानश्वर ने कहा है कि काफी काफिया से है, गोया कि काफी का माना भी कलाम और बायत है। शाह हुसैन ने जो काफियां लिखी हैं उनकी तादाद 165 बताई जाती। और आपकी काफियां जब पढ़ते हैं तो उस काफिये के अंदर नसाएह हैं, अल्लाह के बारे में, रसूल के बारे में, इस्लाम के बारे में, जात और पात के बारे में, लोगों के रवैये के बारे में नसाएह हैं उसके अंदर। और डॉक्टर जीत जो है, डॉक्टर जीत सिंह ने कहा कि शाह हुसैन जो है गुरु अर्जन सिंह के दौर में अमृतसर गए, और आपका कलाम जो है वो हमारे गुरु ग्रंथ के अंदर जो है ना, ग्रंथ के अंदर भी आपका कलाम पाया जाता। ये लड़का शेख माधु जब इसने इस्लाम कबूल कर लिया, आपने इसको अपना खलीफा बनाया। फिर आपने फरमाया जाओ तुम मान सिंह की फौज में शामिल हो जाओ। ये मान सिंह कौन है? मान सिंह जो है ये मान सिंह अकबर बादशाह का जनरल है, यानी कमांडर इन चीफ है। तमाम फौज मान सिंह के अंदर होती थी अकबर बादशाह के दौर के अंदर। तो मान सिंह की फौज में शामिल, तो 13 साल ये माधु जो हैं आपके खलीफा, और ये लड़का जो बर्मन था बाद में मुसलमान हो गया, ये 13 साल तक मान सिंह की फौज के अंदर रहे, अकबर बादशाह की फौज में। कभी कभार आकर मिल जाते। आखिर आपका वक्त आ गया। जब वक्त करीब आया तो आपने फरमाया लोगों सुनो, मुझे शाहदरा के इस बाग के अंदर ही दफना देना, लेकिन अमानतन मुझे दफनाना, 1 साल के बाद मेरा माधु आ जाएगा, जब वो मेरा माधु आ जाए ना तो फिर मेरी कब्र यहां से निकाल देना, फिर मुझे बाबूपुरा में दफना देना, जिसको आप बागबानपुरा कहते, वहां मुझे दफना देना। बाकी 1 साल के बाद माधु आए,
आके जब अपने पीर की मुर्शिद की कब्र देखी, उस्ताद की कब्र देखी, रोए लिपट लिपट के, बड़ा रोए। बल्कि उसमें फिर उन्होंने कलाम भी कहा, उसमें कोई फारसी का भी कलाम, आप पंजाबी का भी कलाम, कलाम भी कहा। फिर वहां से आपका जस्ते अनवर निकाला गया, निकाल के बागबानपुरे लेकर गए। अब इतनी बात अर्ज कर दूं, वो जस्ते अनवर निकाला तो बिल्कुल जिस्म ठीक था, तो बुरे लोगों के जिस्म ठीक नहीं होते। ये बात, इसलिए वलियों के बारे में समझ ना आए चुप कर जाओ, बदतमीजी नहीं करनी चाहिए। एक साल के बाद आपने इसलिए रखवाया था ताकि लोगों को पता चल जाए कि जो लोग शाह हुसैन के ऊपर इतराजात करते हैं, शाह हुसैन का साल के बाद जिस्म निकाला गया है और यहां से शाहदरे से निकालकर बागबानपुरा ले जाया जा रहा। सब लोगों की जुबानें बंद हो गई हुई। और यहां मैं अर्ज करना चाहूंगा, कुछ राइटर्स ऐसे हैं जिनको, जब मैं आपके सामने तकरीर करता हूं तो कुछ ना कुछ तो पढ़ता ही हूं ना, स्टडी करता हूं, किसी ने क्या लिखा, उसने क्या लिखा, कुछ ना कुछ तो आपको, आपको भी अंदाजा हो जाता होगा। तो एक साहब ने लिखा जी वो शराब पीते थे, वो सराही हर वक्त उनके पास होती थी और डांस करते रहते थे। यार कैसे कोई बदतमीज आदमी है, कुछ ना कुछ तो सोचा करो यार, वो शराब पीने वाले आदमी का जिस्म सलामत रहेगा? तो साल के बाद जो आपने कहा मेरा जिस्म निकालो, इसके अंदर तमाम एतराज करने वालों के एतराजात के जवाब थे, तमाम एतराजात के जवाब थे। साल के बाद आपका जस्ते अनवर निकालकर बागबानपुरे में जाके दफनाया गया, जहां मैं गया हूं वहां। मैं हालांकि वहीं लाहौर में ही पैदा हुआ, वहीं पाकिस्तान में ही पैदा हुआ, मैं वहीं रहता हूं, जामिया नईमिया पढ़ता रहा हूं, पूरी उम्र मेरी गुजर गई, अमेरिका में तो 14 साल हुए लेकिन मेरा वहां जाना नहीं हुआ, पास से गुजर जाता था जाने। अब की बार मैंने वहां जाकर हाजिरी दी। सलाम किया, जिक्र किया वहाँ। फिर वो आपको पता है जब मैं जाता हूँ तो मुजावर और जितने लोग होते हैं आ जाते हैं, चादर दी उन्होंने मुझे। फिर उसके बाद वो स्पेशल मेरे लिए खोला उस दिन कि ये यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पांव मुबारक है।
मालिक तो 70 माँओं से बढ़ के प्यार करता है। मैं अपनी माँ से एक मर्तबा कहूँ मेरी माँ बात नहीं टाले, और तो 70 माँओं से बढ़ के प्यार करता है। मालिक हम सबको दोनों जहाँ में भलाई अता फरमा, लोगों की मोहताजियों से हमें निजात दे दे। मालिक ज़हनी सुकून अता फरमा, मालिक चेहरे मुनव्वर फरमा दे, हमारे दिल सुरूर से भर दे या अल्लाह तआला। सारी जिंदगी अपना मोहताज रखना, दुनिया की मोहताजी से निजात अता फरमा। मस्जिद मादूलाल हुसैन सरकार रहमतुल्लाह अलैह, अलामा मुख्तार शाह नईमी नमाज असर अदा करने के लिए मस्जिद मादूलाल हुसैन में तशरीफ ले जाना है, तो मैं इतराज़ नहीं किया कोई, बस मैंने उस पाँव मुबारक के ऊपर हाथ अपना रखा और दुआ मांगी सबके लिए। भाई देखो वो कह रहा है तो ठीक है, मैंने कहा। फिर उसके साथ एक बहुत बड़ी मस्जिद है, वहाँ मैंने असर की नमाज़ पढ़ाई, लोगों ने नमाज जो है वो अदा की। तो मादूलाल हुसैन अब मुजावर बन गए, सब कुछ छोड़ दिया, वहाँ बागवानपुरे पर जाके कब्र बनाई और वहाँ मुजावर जो है वो बन गए। 35 साल से ज़्यादा नशीन रहे ये, 35 साल उनके दर के ऊपर। 35 साल के बाद आपका इंतकाल हो गया और लोगों ने आपकी कब्र साथ बनाई। जो ही आप अंदर होते हैं, एंटर दाखिल होंगे, तो लेफ्ट साइड पर कब्र जो है वो शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह की और राइट साइड के ऊपर मादू की। तो जब मादू, इतना प्यार था पीर और मुरीद में कि पीर के नाम का हिस्सा बन गया मादू लाल हुसैन। अब आप समझ गए, मादू उस लड़के का नाम था जो बाद में आपका खलीफा बना, और लाल आप कपड़े पहनते थे, हुसैन आपका नाम था, तो मादू लाल हुसैन ये आपके नाम का हिस्सा बना। अब जब भी कभी जाते हैं तो ये कहते हैं मादू लाल हुसैन चलना है, तो दोनों की कब्रें वहां कट। ये आप जरा मजार की देख लीजिएगा, इसके ऊपर जो है वो मेला चरागा लगता। 2013 में मैंने वहां हाजिरी दी, अब तो 14 शुरू हो गया, कि महाराजा रंजीत सिंह जो है वो यहां जाया करता था। महाराजा रंजीत सिंह, ये महाराजा रंजीत सिंह जो है ना सिख कौम का बहुत जबरदस्त ताकतवर बादशाह गुजरा है लाहौर के अंदर, ये जाया करता था। और ये आपके विसाल के तकरीबन 180 साल के बाद पैदा हुआ है, या 180 साल के बाद पैदा हुआ है। तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि इस बुजुर्ग की कितनी ममता थी कि 180 साल गुजरने के बावजूद भी महाराजा रंजीत सिंह जो है वो वहां हाजिरी दे रहा है। सिर्फ हाजिरी नहीं देता बल्कि वहां जो खर्च होता है 1100 सिक्का जो है वो खर्च करता था, और एक बसंती शाल जो है वो वहां नजर चढ़ा था। 1599 में आपका विसाल हुआ और 16 खलीफा आपने छोड़े, 16 खलीफा, 4 खाकी कहलवाते हैं, 4 गरीब, 4 दीवान और 4 बिलावल। मैं तो उनके दरबार पे जाके फातिहा पढ़ाया हूं, आप लोग भी फातिहा पढ़ दीजिएगा। इजाजत दीजिए, वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल।